दोस्तों, हम जब भी छींकते हैं तो हमारी आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती है, लेकिन छींक आने पर आंखें बंद क्यों हो जाती है? व्हाई इज द आई क्लोज्ड व्हेन वी स्नीज? लेट्स सी। आंखें खोलकर छींकना बहुत ही कठिन होता है, ये यूं कहे कि नामुमकिन है। दरअसल जब हमारी नाक में कोई धूल का कणा फंस जाता है तो हमारे दिमाग हमारे फेफड़ों को उसे बाहर निकालने का संदेश देता है, और उसी को बाहर निकालने के लिए हमारे फेफड़ों को अधिक हवा बाहर निकालनी पड़ती है। और जो नर्व हमारे आंख, चेहरे, मुख और नाक को कंट्रोल करती है, यह संदेश उस नर्व्स को मिल जाता है। इसी कारण संदेश मिलने की वजह से छींक आने पर आंखें बंद हो जाती है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट जानने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।